बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हेयर इज़ योर जूलॉजी टीचर सलमा बोयो एंड टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर फर्स्ट टॉपिक ऑफ चैप्टर नंबर 1 होम्योस्टेसिस। डियर स्टूडेंट्स, चैप्टर नंबर 1 होम्योस्टेसिस। व्हाट इज़ होम्योस्टेसिस? व्हाट इज़ द डेफिनेशन ऑफ होम्योस्टेसिस? व्हाट इज़ द फंक्शन ऑफ होम्योस्टेसिस? व्हाई वी आर गोइंग टू स्टडी होम्योस्टेसिस? एज यू नो दैट there are set of regulatory mechanisms which are involved in maintaining organism's internal environment is called homeostasis. It means there are so many changes which are in our environment, so these changes can affect on our internal environment, so we have to maintain our internal environment, so this is called homeostasis. The word homeostasis is made up of Greek word. Homeo means same and stasis means to stay. It means we have to stay our same conditions. So as you know that our environment, and there are so many different environments. What is environment? Environment is a condition in which organism live. There are two types of environment. One is external environment and other is internal environment. Environment, a condition in which an organism live. External environment and internal environment. External environment can affect on the internal environment. So what is internal environment and what is external environment? Internal environment is our body's environment, such as ions are present in the body, blood present in the body, so many chemicals present in the body. External environment is the environment which is in our external external surroundings, such as temperature, water, humidity. These all are in our external environment. There are so many examples of the internal and external environment. As you know that amoeba is a unicellular organism, and its environment is pond water. It lives in pond water, so its environment is pond water. So there are so many different kinds of environment in which an organisms live. So the homeostasis is a check and balance system of our body, in which we can check and balance our body. So there are set of regulatory mechanisms which are involved in maintaining the internal environment, the internal conditions. So now we are going to discuss the aspects of the homeostasis, which things are involved in maintaining our internal environment. हमारी बॉडी का जो इंटरनल इन्वायरमेंट है होम्योस्टेसिस, ठीक है, यानी कि जो हम अपनी बॉडी के इन्वायरमेंट को मेंटेन करते हैं, इन्वायरमेंट को, उसके लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो क्या करती हैं, हमारी इन्वायरमेंट को मेंटेन करती हैं. सो देयर आर 3 एस्पेक्ट्स ऑफ होम्योस्टेसिस. नंबर 1 इज ऑस्मो रेगुलेशन, नंबर 2 थर्मो रेगुलेशन, एंड नंबर 3 इज एक्सक्रिएशन. सो सिंपली मेंटेनेंस ऑफ सॉल्ट plus water is called osmoregulation. In our body, maintenance of salt and water is called osmoregulation. Maintenance of heat and temperature is called thermoregulation. And number 3 is excretion. Excretion means removal of nitrogenous waste materials is called excretion. Simply, excretion mein जो है वो हम क्या करते हैं, अपने जो मेटाबॉलिक वेस्टेस हैं उनको मेंटेन करते हैं. व्हाट इज एक्सक्रिएशन? रिमूवल ऑफ नाइट्रोजीनियस और वेस्ट मटेरियल्स फ्रॉम द बॉडी इज कॉल्ड एक्सक्रिएशन. सो दीज ऑल थिंग्स आर मेंटेन्ड बाय आवर होम्योस्टेसिस, व्हिच इज आवर मेंटेनिंग organism's internal environment. So there is an other system which can maintain our body, and this system is called feedback system. Feedback system is involved in organism's maintaining the
body. So this feedback system is also called control system of the body, or you can say that check and balance system of the body. ठीक है, तो हमारी बॉडी में क्या है, बहुत सारे ऐसे जो है वो चीज़ें हैं जो कि क्या करती हैं, हमारी बॉडी के अंदर चेक एंड बैलेंस करती है. ठीक है, कौन सी चीज़ ज़्यादा है, व्हिच थिंग इज़ टू मच, व्हिच थिंग इज़ टू लिटिल, दीज ऑल थिंग्स आर मेंटेन्ड बाय आवर फीडबैक सिस्टम. सो एज यू नो दैट टू लिटिल आर टू अलॉट, दीज टू लिटिल आर टू अलॉट थिंग्स आर हार्मफुल आर अस. सो दीज थिंग्स आर मेंटेन्ड बाय आवर होम्योस्टेसिस, अ चेक एंड बैलेंस सिस्टम. सो इन चेक एंड बैलेंस सिस्टम, इन फीडबैक सिस्टम, देयर आर थ्री थिंग्स व्हिच आर इन्वॉल्व. नंबर वन, रिसेप्टर्स. नंबर टू, कंट्रोल सेंटर. नंबर थ्री, इफेक्टर्स. रिसेप्टर्स आर आवर आइज, नोज, टंग. ओके, देयर आर सो मेनी काइंड्स ऑफ रिसेप्टर्स इन आवर बॉडी. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ रिसेप्टर्स? दे डिटेक्ट एनी स्टिमुलाई व्हिच इज प्रेजेंट इन आवर एनवायरनमेंट. द एनवायरनमेंट्स इंफॉर्मेशन इज डिटेक्टेड बाय रिसेप्टर्स. ओके, सो द रिसेप्टर्स आर आइज, नोज, टंग. इन द हेल्प ऑफ रिसेप्टर्स यू कैन फील और डिटेक्ट एनी स्टिमुलाई. व्हाट इज स्टिमुलाई? स्टिमुलाई इज अ चेंज फ्रॉम द एनवायरनमेंट, एंड दिस इंफॉर्मेशन इज गोज टू अवर कंट्रोल सेंटर ब्रेन, एंड फ्रॉम ब्रेन दिस इज मैसेज इज गोज टू इफेक्टर. व्हाट आर इफेक्टर्स? एनी मसल और ग्लैंड. इट मीन्स इफ यू हैव सीन एनी हार्मफुल एनी डेंजरस एनिमल, सो देन योर आईज हैव टू सीन दिस, एंड दिस मैसेज इज गोज टू योर ब्रेन, एंड देयर देन योर ब्रेन सेंड मैसेज टू इफेक्टर्स, एंड देयर योर इफेक्टर्स वर्क, एंड योर लेग्स मूव टू गोज फ्रॉम दैट पॉइंट, फ्रॉम दैट एरिया. सो दीज आर द थ्री थिंग्स व्हिच आर इन्वॉल्व इन आवर चेक एंड बैलेंस सिस्टम. दीज थ्री थिंग्स कैन बैलेंस आवर बॉडी. दीज थ्री थिंग्स कैन हेल्प टू कंट्रोल द बॉडी एंड कैन प्रोटेक्ट द बॉडी. सो देर आर टू टाइप्स ऑफ फीडबैक सिस्टम. नंबर वन इज पॉजिटिव फीडबैक सिस्टम एंड नंबर टू इज निगेटिव फीडबैक सिस्टम. मोस्टली इन आवर बॉडी वी यूज द निगेटिव फीडबैक सिस्टम. इन आवर बॉडी मोस्टली वर्क विच फीडबैक सिस्टम? निगेटिव फीडबैक सिस्टम इज मोस्टली वर्क इन द बॉडी. हाउ इट कैन वर्क इन द बॉडी? इट मीन्स इफ वी ईट टू मच शुगरी थिंग्स, इट वी ईट टू मच स्वीट थिंग्स, द निगेटिव फीडबैक वर्क. हाउ इट वर्क? इफ द कंसंट्रेशन ऑफ ग्लूकोज इंक्रीज इन द बॉडी, निगेटिव फीडबैक सिस्टम विल वर्क देयर, एंड इट कन्वर्ट ग्लूकोज इन टू ग्लाइकोजन, एंड वेन वी नीड द ग्लाइकोजन इट वर्क्स अगेन एंड कन्वर्ट द ग्लाइकोजन इन टू ग्लूकोज. और वेन अवर टेम्परेचर इंक्रीज, निगेटिव फीडबैक सिस्टम विल इंक्रीज द हारमोन्स कंसनट्रेशन ऑफ हारमोन, एंड द हारमोन्स विल वर्क इन अवर मेटाबोलिज्म एंड मेंटेन अवर temperature. And there are so many examples of the negative feedback system. And number two is positive feedback system. Positive feedback system is mostly harmful for us. If the concentration of sugar of sweet things increase in our body, it leads to diabetes. So positive feedback system is harmful mostly in conditions. If the temperature of body increase, it will lead to heat stroke. It means it is harmful. It is mostly harmful for us. Positive feedback system is mostly harmful for us. But in few conditions, positive feedback system is beneficial for us. How it is beneficial? In females, during the pregnancy, during the delivery of the baby, it increase the production of
ऑक्सीटोसिन हार्मोन। ओके, सो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ ऑक्सीटोसिन? इट इंक्रीज द कॉन्ट्रेक्शन, इट इंक्रीज द कॉन्ट्रेक्शन ऑफ मसल्स ऑफ यूट्रस एंड हेल्प टू डिलीवरी ऑफ द बेबी। सो इन केस ऑफ डिलीवरी दिस ऑक्सीटोसिन हार्मोन विल हेल्प द फीमेल, बट हेल्प